दिशा बतावत रहली। चलिए चलत बाटे कि अगलवा देखावत बा। चला बतावत ही कविता एक ठो यमराज की दिशा। और यमराज को खुद करना बुद्धिमानी की बात नहीं। तब मैं छोटा था और मैंने यमराज के घर का पता पूछा था। उसने बताया था तुम जहाँ भी हो वहाँ से हमेशा माँ की समझाइश के बाद दक्षिण दिशा